हाँ भाई लोग, चिल्ला के बोलो, नहीं तो ये कुत्ता आ जाएगा। नहीं, ये कुत्ता नहीं है, बिल्ली आ जाएगा। बोलो औरा। नमस्कार भाई लोग, औरा पड़ी चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये क्या है भाई? तो आज का इस वीडियो में हम बंद हो गया। आज का इस वीडियो में हम एनिमल साउंड के बारे में देखेंगे। आपका घर में बच्चा है तो आप बच्चे को दे सकते हैं वो। तो अब बच्चे को, अरे बंद हो जा भाई। हाँ, हो गया। अब बच्चे को दिखा सकते हैं इसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है बोल बोल दीजिए, वो सीख जाएगा इसका साउंड। तो मैं इसका साउंड आप, हाँ हो गया। इसका साउंड आप, चुप कर भाई, इसका साउंड आप सुना अपने बच्चे को बोल सकते हैं कि इसका साउंड कैसा है। काफी अच्छा एप्लीकेशन आपका बच्चे को आप दे दीजिए तो इसके साथ खेलेगा। थोड़ा सा उसको भी इन्फॉर्मेशन उसको भी मिल जाएगा, है ना। आपको इधर में हर तरह का आपको, ठीक है, क्या बात है। तो इसका अंदर आपको हर एनिमल का आपको साउंड का भाई कितना है बे। आपको इसका अंदर आपको आप ये क्या, तो इसका अंदर आपको हर तरह का तो भाई लोग इसका अंदर हो गया भाई, हो गया ठीक है। इसका अंदर आपको हर तरह का, अबे हो गया यार, इसका अंदर आपको हर तरह का एनिमल का साउंड आपको मिलता है। आपको मिलता है। आप अपने बच्चे अगर रो रहा है तो इस साउंड को ऑन कर दीजिए तो खुशी हो जाएगा, है ना। तो काफी अच्छा एप्लीकेशन है। आपको अगर ऐसा कुछ एप्लीकेशन आपको चाहिए तो, है ना, आपको इस तरह का एप्लीकेशन आपको चाहिए तो कितना सारा आपको इसके अंदर एनिमल मिल जाता है। ये मुर्गी है ना। तो आपको अगर इस तरह का साउंड आपको पसंद है, इस तरह का एनिमल का साउंड आपको चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, है ना। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो आप जो अभी हमारे ये वीडियो देख रहे हैं ना, इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी को प्रेस कर दीजिए। तो मैंने पहले से करके रखा हुआ क्योंकि इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल में अपलोड करता रहता हूँ। इसके बाद प्रेस कीजिए, प्रेस करते आपको इसका डाउनलोडिंग का लिंक मिलेगा। तो आप लिंक पर प्रेस कीजिए, प्रेस करते आप प्ले स्टोर में पहुंच जाएंगे। प्ले स्टोर में साउंड एनिमल साउंड ये वाला एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको इसका अंदर आपको हर तरह का एनिमल का साउंड आपको मिल जाएगा। देखिए हर तरह का आपको जंगल में जितना तरह का एनिमल रहता है, आपको हर तरह का एनिमल का साउंड आपको मिल जाएगा। तो आप इसको अपने बच्चे को दिखा सकते हैं, आप खुद सुन सकते हैं। काफी अच्छा एनिमल का साउंड है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, कौन सा, ये वाला पूरा रियलिस्टिक 3D साउंड आपको मिलता है। कोई बता नहीं सकता जो उधर में कुछ है क्या, जो सुनेगा बोलेगा सच में सांप है क्या उधर में, या फिर कोई कुत्ता का बच्चा है क्या, डर जाएगा, है ना। तो काफी अच्छा है। आप इसमें से प्रैंक कर सकते हैं, किसी को कॉमेडी कर सकते हैं, इसका साउंड इफेक्ट को आप लगा सकते हैं काम में। तो आपको जैसा मर्जी आप इसको यूज कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतना ही, बाय बाय। इसको सब्सक्राइब कर दो, है ना। ओके, बाय बाय।